दोस्तों आज हम आ गए हैं गोपालपुर में और यहाँ पे हम लेंगे कुछ प्रकृति के नज़ारे। और आज मौसम वाकई बात बहुत अच्छा है। तो दोस्तों यार कभी आइए यहाँ पे और आ करके जब आप शहर में रहते हो तो बहुत भीड़ भाड़ वगैरह रहती है, तो आप भीड़ भाड़ से थोड़ा सा कभी समय निकाल करके आइए ऐसी जगहों पे जहाँ पे सन्नाटा हो और प्रकृति हो। ज़रूर घूमिए आ करके। जो चिड़ियों की आवाज़ें हैं, चहचहाट की आवाज़ें हैं, बहुत अच्छी लगती हैं देखने में, मन को सुकून देती है। बिल्कुल जो है घूमिए आकर के। अभी तो यहाँ पे आप मेरे पीछे देख रहे हो, अभी तो यहाँ पे खेत वगैरह बिल्कुल खाली हो गए। और अगर यहाँ पे जब कभी चावल की बुआई हो या गेहूं की बुआई हो, उस समय जब आप आओ तो एक अलग ही नज़ारा देखें। इतना मतलब सुकून मिलता है ना कि आप क्या बताऊँ मैं। पर एक चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहूँगा, जहाँ पे देखिए कितना कूड़ा लोगों ने फैला के रखा। इतनी अच्छी देखो आप मेरे सामने पीछे कितना। तो यार प्लीज़ प्लीज़, मैं हमेशा यही यार, हर जगह कूड़ा नहीं अच्छा लगता है, मत फैला करके इसको गंदा। तो आपसे यही निवेदन है कि आप ज़रूर कहीं से निकलें, घूमें और अच्छी अच्छी जगह को एक्सप्लोर करें।